हेलो दोस्तों, ये देखिए कितने सारे खिलौने। चलिए देखते हैं इसमें हमें क्या क्या देखने को मिलता है। ये देखिए गाइस, ट्रैक्टर और इसके पीछे ट्रॉली भी लगी हुई है। इसको हम चला के देखते हैं। वाह, वेरी नाइस। वाह, कितना अच्छा है गाइस, आप देख सकते हैं। दूसरे नंबर पर ये देखिए गाइस, ऑटो रिक्शा, जो कितना अमेजिंग लग रहा है गाइस। पीछे से इसका लुक देख सकते हैं। चलिए हम इसको चला के देखते हैं गाइस। वाह, वेरी नाइस। वाह, कितना अच्छा है गाइस। उसके बाद में और क्या है गाइस, ये देखिए एक ग्रीन कलर का ट्रैक्टर, जो कि कितना अमेजिंग। वाह, ये देखिए गाइस। वाह वाह गाइस, ये देखिए। उसके बाद में एक क्या है गाइस, ट्रेन, जो कि कितनी खूबसूरत है गाइस, आप देख सकते हैं। और इसमें गांधी जी का फोटो भी लगा हुआ है गाइस। ये देखिए गाइस, ये कितना अच्छा है। वाह। उसके बाद में ये देखिए गाइस, एक मिनी ट्रक, जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। वाह, ये देखिए गाइस, कितना अच्छा चल रहा है। ये देखिए। वाह, ये देखिए लड़ गया गाइस। ये देखिए। उसके बाद में क्या है गाइस, एक आयशर ट्रैक्टर रेड कलर का, जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है गाइस। ये देखिए गाइस, ये आप देख सकते हैं। अभी देखते हैं और कितने खिलौने बचे हुए हैं गाइस। ये देखिए जू कार, जो कि काफ़ी खूबसूरत है। वाह, काफ़ी अच्छी कार है गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये देखिए कितनी अच्छा चल रहा है। वाह वाह गाइस, वाह। उसके बाद में और क्या बचता है गाइस, ये देखिए एक ब्रेजा कार, जो कि काफ़ी खूबसूरत है। वाह गाइस, ये पीछे से टूटी हुई है, क्योंकि इसका एक्सीडेंट हो गया था गाइस। ये देखिए हमारे पास इतने सारे खिलौने हो गए हैं गाइस। ये देखिए। वाह। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए गाइस। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में ढेर सारे खिलौनों के साथ। तो आज के लिए इतना ही। बाय, टेक केयर।